ये जानवर जल्द ही दुनिया से गायब हो सकता है। ये है पैंगोलिन, एक बड़ा ही अजीब जानवर जो अपनी लंबी जीभ से एंट्स खाता है। इसके पास एक यूनिक सुपर पावर है। जब भी कोई हमला करता है ये अपने स्केल्स का यूज करके एक बॉल बन जाता है। शेर तो इसका कुछ नहीं बिगाड़ पाता, पर ये इंसानों से नहीं बच सकता। लोग मेडिसिन बनाने के लिए इसका शिकार करते हैं, कुछ जगह इसे खाया जाता है और इसकी बॉडी पार्ट्स कई दूसरे कामों में यूज होती हैं। ऐसे ही अनोखे जानवरों के बारे में जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें।